फ्रेंड, वेलकम आप सभी का ब्यूटी वन पे। कल मैं वीडियो नहीं बना पाई क्योंकि मेरी जो तबीयत है वो थोड़ी ख़राब थी। जैसा कि आपको आवाज़ से ही लग रहा था, मुझे खांसी और जुकाम हो रखे थे। खांसी दिखने में तो बहुत छोटी सी होती है, लेकिन जब वो प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ती है तो हमें बहुत सारी परेशानियां हो जाती हैं, जिसके कारण हमें रात को नींद भी नहीं आ पाती। तो बस इसी कफ को आप होम रेमेडीज़ के साथ कैसे दूर करें, कुछ टिप्स मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। क्योंकि जब मुझे खांसी हुई तो मेरे पास कोई मेडिसिन भी नहीं थी, तो मैंने फिर वही पुराने नुस्खे, मतलब कि जो होम रेमेडीज़ हैं अपनी, वही अपनाई, जिसके आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और हाँ, जो भी मैं होम रेमेडीज़ बताऊँगी आपको वो कम से कम 3 बताऊंगी, लेकिन आपको कोई भी एक आजमानी है। अगर 3 या 4 दिन के बाद आपको आराम ना हो तो आप दूसरी अपना सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं अपना वीडियो। जो हमारी पहली रेमेडी है उसके लिए आपको लेना है हल्दी। आप सभी को पता ही है हल्दी में कितने औषधीय गुण होते हैं। ये बीमारियों के लिए बहुत कारगर है, जिसकी वजह से ये बहुत हेल्दी मानी गई है। और इसका सबसे अच्छी बात है कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। लेकिन हाँ, प्रेग्नेंट वूमेन इसको ना लें। तो आपको करना क्या है, आपको लेना है हल्दी, आधी चम्मच से भी कम हल्दी लेनी है आपको, और उसमें ऐड करना है शहद, ताकि ये थोड़ा पेस्ट टाइप बन जाए। ये देखिए फ्रेंड, मैंने लिया है शहद। अब आपको अपने फिंगर के साथ इसको अच्छे से मिलाना है। ये देखिए, और जब ये इस तरह पेस्ट टाइप बन जाएगा आप इसको ले सकते हैं। आपको इसे दिन में 3 बार लेना है और रात को सोने से पहले लेना है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और आपको दवाइयों से भी छुटकारा मिलेगा। तो ये था पहला टिप्स। सेकंड टिप्स है हमारा हल्दी और नींबू का। आपको क्या करना है, आपको लेना है गर्म पानी और उसके अंदर आपको ऐड करनी है हल्दी 1 चम्मच, मैंने यहाँ पर लिया पहले से ही 1 गिलास गर्म पानी ले रखा है। आपको करना क्या है, 1 गिलास पानी लें, उसके अंदर हल्दी डालें और उसको फिर गर्म करें। और फिर आपको करना क्या है, उस पानी को छान लें। इस पानी को आप दूसरे गिलास में छान लें। और आप छानने के बाद आपको करना क्या है, लेमन लेना है, इसकी 8 या 10 ड्रॉप इसमें ऐड करना है। सिर्फ 8 और 10 बूंदें ही ऐड करनी है। और फिर आपको इसको बिल्कुल गर्म नहीं पीना है। जब ये हल्का गर्म होगा तब आप इसको दिन में 3 बार पिए। ये जो ड्रिंक है वो आपको कफ के साथ साथ जुकाम और गले की खराश को मतलब ठीक करने में आपकी काफ़ी मदद करेगा। हल्दी के बारे में आप सभी को पता ही है, नींबू में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं और इसमें जो विटामिन सी होता है उसकी वजह से आपका जुकाम और गले की खराश को भी ये ठीक कर देगा। तो आपको ये दिन में 3 बार करना है, लेकिन जब ये हल्का गुनगुना हो आप इसको तभी पिए और रात को सोने से पहले आप इसको पीकर सो जाएं। तो आपको सर्दी जुकाम में काफ़ी राहत मिलेगी। और आप ये अपने बच्चे, जो मैं टिप्स बता रही हूँ, आप अपने बच्चों को भी दे सकते हैं और आप खुद भी ले सकते हैं। तो ये था हमारा सेकंड टिप्स। और हमारा तीसरा स्टेप है अदरक का काढ़ा। अदरक के बारे में आपको अपनी दादी अम्मा से बहुत सुना ही होगा अदरक के बारे में। अदरक का काढ़ा आपको खांसी के साथ साथ बलगम को भी कम करने में आपकी ये काफ़ी हेल्प करेगा। आपको करना क्या है, आपको लेने हैं 4 या 5 पत्ते तुलसी के, कूट लेने हैं आपको। मैंने यहाँ पर कूट लिए हैं। और फिर आपको करना है अदरक डालना है इसके अंदर। मैंने पहले कूट रखा है अदरक का रस आपको इसके अंदर ऐड करना है। ये देखिए, आपको मिलाना है इसके अंदर थोड़ा सा 8-10 बूंदे अदरक, और फिर आपको इसमें ऐड करना है थोड़ा सा शहद।
थोड़ा ही लेना है, 5 या 6 बूंदे। और फिर आपको इसे ले लेना है। आप इसको दिन में 2 बार लोगे, दिन में कभी भी ले सकते हो, लेकिन आपको ये रात को सोने से पहले ज़रूर लेना है। मैंने इसमें शहद मिलाया है जो आपकी बलगम को और खांसी को ठीक करने में आपकी काफ़ी मदद करेगा। आप चाहें तो इसके अंदर लौंग भी मिला सकते हैं, क्योंकि लौंग भी खांसी में, कफ में, जुकाम में काफ़ी मदद करता है हमारी। आप इसको कूट के इसमें मिला सकते हैं आराम से, अगर आप लेना चाहें तो। और हाँ फ्रेंड, इसको आप दिन में और रात में सोने से पहले ज़रूर लीजिएगा। और कुछ छोटी छोटी बातें होती हैं हमारी, जब हमें खांसी या जुकाम हो जाता है, थोड़ा गरम गरम दूध पिए, ठंडा पानी ना पिए, हल्का गुनगुना पानी ही आप पिए। होम रेमेडीज़ का हमें पता तो होता है, लेकिन हम इनका उपयोग नहीं करते। हम सबसे पहले डॉक्टर के पास भागते हैं और वहाँ पे बहुत केमिकल वाली दवाइयाँ उठा के ले आते हैं। तो जब आपको या आपके बच्चे को थोड़ी सी भी तकलीफ़ हो तो आप होम रेमेडीज़ को ज़्यादा बढ़ावा दें। आप ज़्यादा प्रॉब्लम को मत बढ़ने दें। आप जब आपको या आपके बच्चे को थोड़ी सी भी परेशानी हो, आप सबसे पहले होम रेमेडीज़ लें और देखना आप ठीक हो जाओगे, आपका बच्चा भी ठीक हो जाएगा, आप भी ठीक हो जाओगे। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा होम रेमेडीज़ को अपनाएं। हाँ, अगर प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ गई है तो आप डेफिनेटली डॉक्टर के पास जाएं। तो फ्रेंड, ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, ताकि मैं और भी अच्छे अच्छे वीडियो आप लोगों के साथ शेयर कर सकूं, जो कि मैं खुद यूज करती हूं। मैं वही आपको बता सकूं वो अच्छा है या गलत है। तो तब तक के लिए बहुत सारा पानी पिए, खुश रहें, खुश रखें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।